जागरण अब अभी वायरल चला थे महू धर दे खांसी हे खा महू करत प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रोज के जगह जगह पानी का तक पचो लेकिन कृपा है भगवान के भाई हमन जब तक घूमथान और जहाँ जहाँ पानी पिया था तो शायद घूमत हो उसने दूसरा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। गाय गोबर के बनी जी गौरी गणेश पूजा दूसरा सामान खंग जहित बन जही लेकिन गाय गोबर खंगित बनी कैसे हमन कथा करवा था सब सामान ला सकेलदार भी पंडित देवता आगे सब सामान हो गए वो कहते देख न महाराज गौरी गणेश बनाए हो हाँ द लइकल भेज थे जाते गोबर नानबे कौन जनी वो भैंसा चोता है का गाय गोबर दूसरा सामान खंग जही बन जही गाय गोबर खंगे पूजा सफल नहीं गौरी गणेश में हाँ गौरी गणेश के निवास है और उमें लक्ष्मी के निवास है दादा और अंगना द्वार पवित्र होते गाय गोबर से ही होते तब सोरा ही ना गैया गोबर मंगाई सोरा ही ना गैया के गोबर मंगाई के छोटा घरिया गाना निभाए हो माया मोर छोटा घरिया गाना निभाए हो माया मोर बाजत हावे आना का बधाई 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 हो माया मोर गाय के गोबर में अंगना द्वार पवित्र है प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। गौ माता लाने है यज्ञ करा थे देवता मन हाँ अष्ट वसुमन के हिल लग गया रे अगर ये यज्ञ सफल हो जाए ना तो राजा सागर इंद्र प्राप्त कर ली प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एक काम करथान एक काम धेनु गई चोरा के ले जाता और ले जब तब वसुधारा नहीं हो गौ माता कुछ ही नहीं धरी तो जग सफल थोड़े होई भागवत होते तब वो परीक्षित मान लो गौ माता कुछ ही धरा थे इला धरो तब पैतरनी पार हो गई उसने वाला काम है वो गौ माता चुरा के ले गे मन अष्ट वसुमन प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब अष्ट वसुमन चुरा के लेगी पंडित देवता कहते गौ माता लानो ओकर पूजन करबो जाके देखे गौशाला में गौ माता नहीं है वो तो चोरी हो गए प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। राजा सगर कथे अरे ये यज्ञ सफल करे बर में कामधेनु गई अला देवलोक से मंगवाए रहे नहीं अब ये कामधेनु गई चोरी करी ते कौन करी पता लगा तो 60,000 ओकर बेटा रहते मान सब दिशा में फैले लगेगा 60,000 लइका मन खोजही तो निपही जी कैसे अष्ट वसुमन लेगत रहे खेदात पकड़ा के चारों दहाल ले घेरदारी नष्ट वसुमन कते यहाँ ऐसने में पकड़ाबो तब बदनाम होबो तब एक काम करन कपिल मुनि तपस्या करत रहा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। और कपिल मुनि कौन है भगवान नारायण का अवतार है कपिल मुनि बैठे हैं तपस्या करे बार ओकरे पाछू गौ मातल बांध दी अब यश वसुमन अंतर ध्यान हो गए दादा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 60,000 लइका मन आग देखे तो साधु पाछू गौ माता बंधा है और वो महात्मा भजन करत रहा है ऐसने माला धरे हमरो गुरुजी देहत बेटा राम राम जपे एक माला एक राम राम जपे तरबे चैतु मंगलू कबेत मारबे अब दूसरा के नाम थोड़ी जपे भगवान के नाम कैसे कपिल मुनि तपस्या करत थे श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा पितुमात स्वामी सखा हमारे पितुमात स्वामी सखा हमारे हे नाथ नारायण वासुदेवा श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा
बैठे है, गौ माता पाछू में बंधाए रहा है 60,000। हाँ पुत्र मन राजा सगर के पुत्र मन के हिल लगे, अरे ये चोरी करके गौ माता लेगा 30 और लेगा 300, ये पकड़ा गए तब ये साधु बन के तपस्या में बैठ गए। ये ढोंगी साधु है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। इनमें साधुता नहीं है। अब पकड़ा गए तब हम माला आंखी में मूंद के बैठे हैं। ये ढोंगी साधु के को कर तपस्या तोड़ दीनगा कैसे वो कपिल मुनि दादा तपस्या में लीन रहा है और तपस्या करत रहते चोर के किहनी। हाँ कपिल मुनि के आंख खुल गए, आंख खुली ते 60,000 लइका मन चंचन ले ले साग। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 60,000 लइका मन चंचल ले ले सागे राजा सगर के जल के राख हो गएगा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कृष्ण भगवान जय। सुंदर राजा सगर के 60,000 लइका मन जल के राख हो गए। राख हो तब राजा सगर आगे मैं यज्ञ करत रहे हो महाराज और काम दोनों गई चोरा के लेगा तरी ने मोर बेटा मनाई ते धोखा हो गए आपे चोर समझ गए। अब आप श्राप दे देव जल के राख हो गए मोर ये पुत्र मन कैसे तरही ऐसे की तब कपिल मुनि कहे लगे राजा सगर एक काम कर ते सुरसरी कर आराधना कर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुरसरी कर आराधना करबे ना तब तो ये बेटा मन तरही पितृ तर्पण करबे। सुरसरी कौन लगा थे गंगा और गंगा कहाँ रही पहली देवलोक में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वही का राजा सगर तपस्या में लीन हो गए। राजा सगर तपस्या करी ओकर बाद ओकर बेटा असमंजा ओकर बाद अंशुमा ओकर बाद दिलीप दिलीप के बाद भागीरथी 4 पीढ़ी बीत के देवता प्रसन्न नहीं। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चौथा पीढ़ी भागीरथी तपस्या करी ना तब गंगा प्रकट हो ही दादा। गंगा मैया ला प्रणाम दुर्गा मैया ला प्रणाम गंगा मैया ला प्रणाम दुर्गा मैया ला प्रणाम जय जगतारण ला प्रणाम अम्बे मैया ला प्रणाम जय जगतारण ला प्रणाम पे मैया ला प्रणाम अम्बे मैया ला प्रणाम दुर्गा मैया ला प्रणाम पे मैया ला प्रणाम दुर्गा मैया ला प्रणाम। गंगा मैया ला प्रणाम दुर्गा मैया ला प्रणाम गंगा मैया ला प्रणाम दुर्गा मैया ला प्रणाम। वो दुर्गा मैया की जय। हाँ हमार जाल बांधक सरपंच महोदय कोर से 500 रुपये द्रव्य दान अर्पण करे है भगवान मनोकामना पूर्ण करे। अब एक श्रीफल हाँ पोहनी करेगा बेचारा ता आओ वही धीरे धीरे जय हो है भैया तोरे जय काट के दे भैया तोरे जय हो बेटा जय हो वे भैया तोर जय हो बेटा दान के दे भैया भैया जय हो बेटा काट के दे भैया भैया जय हो बेटा दान के दे भैया भैया जय हो बेटा ओ जय हो है भैया तोरे जय हो बेटा काट के दे भैया तोरे जय हो बेटा जय हो वे भैया तोर जय हो बेटा। ये ताली बजाऊ का कई हाल कथा से कोई मतलब नहीं वो जन का जो ले आ है उसने मत कर मोला डल्ला ये लीले लुलाए बर आहे कारे पे अरे आ है तब भजन कर त कई हाल कोई मतलब नहीं वो अब्बर जवान उसने कर हाँ वो समझ के मोला कहा थे कही के ये दारियाऊ करबे त अंग्री बताऊं नाम नहीं जानू लुगरा कलर लग जानू नहीं सब भजन करना है जोरदार। मधुर मधुर नाम सिया राम राजा राम मधुर मधुर नाम सब भजन करना है दाई दादा एकरे पर तरे पर उपाय बने है ना हाथ ऊपर जोरदार सब ताली बजा ले। मधुर मधुर नाम सिया राम राजा राम मधुर मधुर नाम सिया राम राजा राम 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 मधुर मधुर नाम सिया राम राजा राम मधुर मधुर नाम सिया राम राजा राम।
कि श्राप से 60,000 बेटा मन जल के राख हो गए। राजा सगल न कथे थे तपस्या कर गंगा कराधना का। चौथा पीढ़ी में भागीरथी, हाँ सगर के बेटा अंशुमंजस, असमंजस के बेटा ऐनी अंशुमान, अंशुमान के बेटा दिलीप और दिलीप के बेटा भागीरथी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चौथा पीढ़ी में गंगा प्रसन्न हो गए और गंगा प्रसन्न हुई तब कहे लग गए भागीरथी का चाहिए बेटा बोल। दे जाना था मोर पुरखा मन के पितृ तर्पण करना है और तो देवलोक ले मृत्यु लोक जाना पड़े, ते धरती में जाना पड़े। कहे लगे देख बेटा मैं तोर तपस्या से प्रसन्न हूँ, लेकिन मैं मोर बेगला धरती नहीं सह सकेगा। अगर गिरहू ना तो धरती भोंगरा हो जाही। मैं पताल लोक चल दूं और पताल लोक चल दूं तो पुरखा कैसे तरी। तो एक काम कर मोर बेगला रोकैया खोज की। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मोर बेगला रोकैया खोज तब तो पुरखा तरही। अब ऐसने गिर दूनी तो धरती भोंगरा हो जाही। मैं पताल लोक चल दूं कहां से पितृ तर्पण करबे, तो पुरखा तरबे नहीं करे। 60,000 पुरखा मन जल के राख हो है ना, वो पितृ तर्पण नहीं हो पाही। तब मोर बेगला रोकैया खोज। तब कौन रोकी वो कहते एक काम करना देवता मन कर जा, बड़े देवता मन कर जा। तब सब पहली भागीरथी ब्रह्मा कर पहुंचे लग दादा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ब्रह्मा लोग लइका बनात रहा, ये जगह बैठे तेल ब्रह्मा बनाए। चाटी पेट में चाटी, हाथी पेट में हाथी, मैंसे पेट में मैंसे। क्या बेटा तोर दही पेट में आए, दही के पेट में आते का धुन बीरे झर में दादा पेट में आए। ओका बाबा नहीं बाँचे मरीज जही में बता दे। माता माला जगत जननी कही जी, छोकरा तोरे जगत जन न कही। कैसे अब मैंसे मान के ज्यादा ज्यादा 10 महीना में एक ठन लइका, 10 महीना में तो आते का 7 महीना में सधोरी, 8 9 10 अब बस खत्म करना तमाशाल कहूं। 10 महीना में एक ठन, ज्यादा ज्यादा बोनस में 2 ठन। कैसे एक के दिखते या कहते जावर जी हैं बहिनी हम कैसे पोसा तन तेल हम जा। मैंसे मन के ज्यादा ज्यादा 10 महीना में 2 ठन लइका और कुकुर के 6 ठन, कुकरी के 40 ठन अंडा एक बेवाट, मुर्गी को सुकुरदुम हो जाते 40 ठन अंडा एक बेवाट में। 2 बेवाट हो गए 80 ठन, 3 गांव हो गए 150 और मैंसे मन के 150 होती था। कते कर राशन कार्ड बनती इसका तो यहाँ एक जन बेटा बहु है तेकर तो राशन नहीं जुड़ा था और 150 टूरी टूरा होती ते का। देखो देखो हो जाती दादा। सरकार कति चौला बंद करो रे निशा कान का। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कैसे ब्रह्मा लोग लइका बनात रहा, उसकी जवान भागीरथी पहुंच गई। हाँ प्रणाम प्रभु, आओ आओ भागीरथी आओ। कैसे आप कते गंगा प्रसन्न हो गए महाराज। अब ते जाना था कपिल मुनि श्राप से मोर पुरखा मन जल के राख हो गए। अब ओकरे तर्पण करे बर गंगा जहू कहा थे ता ले जाना जी वाह वो जहू कहा थे का ता कैसे ओकर बेग ला रोक देते का बात वो गिरही तो धरती भोंगरा हो जही कथ वह पताल लोग चल दूं कहा था। तब मोर पुरखा कैसे तर्पण होई तो ओकर बेग ला रोक देते कि इतनी ब्रह्मा कहते हां मैं नहीं सको दादा, मैं कमल फूल में मैं बैठे हूं और पानी पूरा मार ही लहरा तो मैं सको हूं, मैं नहीं सको। वही पानी में कमल फूल फूले और कमल फूल में मैं बैठे हूं और लहरा मार ही गंगा बेगला में कहां समझू, मैं नहीं सका। तब कौन सा की एक काम करते विष्णु जी कर जाके कैसे ब्रह्मापन का ललकार डालीगा ते विष्णु जी कर जा वो रोक दीगा कदर जाके देख। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब चले लगे कहां भगवान नारायण के दरबार में। क्षीर सागर में सोए विष्णु लक्ष्मी पैर दबावे, क्षीर सागर में सोए विष्णु लक्ष्मी पैर दबावे हो जाओ। क्षीर सागर में सोए विष्णु लक्ष्मी पैर दबावे हो जाओ। क्षीर सागर में सोए विष्णु लक्ष्मी पैर दबावे हो जाओ। लक्ष्मी पैर दबावे हो जाओ। लक्ष्मी पैर दबावे हो जाओ। राम नाम के टिकट कटा ले गाड़ी छूटने वाला है राम। राम नाम के टिकट कटा ले गाड़ी छूटने वाला है राम।
शेष के सही हम सूते हैं 1000 मुड़ी सांप भगवान नारायण के इतनी देखना वो सांप निकले इसे कई जन विष्णु जी मजाक करते वहाँ ठंडा ठंडा हम सूते रही बहनी सांप में सूती तेल मजा रही चल तो पीपीटी में सूत के बताते 1000 मुड़ी सांप में भगवान सूती और भगवान सूती दुनिया ते राखबे देवी देवता नहीं सूते ऐसे देखते चरत अभी 11 दिन पर गणेश आ रही से बोला देखते वो ऐसे कर रही से अब तई आगे होते बोला देखबे 9 दिन वो ऐसे करे लिप लाप कर ही का और चपक दी देखो झन नहीं बांचा पलक झपक दी ते परलय हो गए और पलक उठाते सृजन हो जाते ये पावर है दादा देवी देवता मन आंखी कान लंडी मुंदी अब जे दिन मुंदी तो समझ जा एको जन बांचने वाला नहीं है प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये भगवान नारायण शयन करे है और लक्ष्मी माता चरण दबाती नारी वर एक ठन धर्म एक ही धर्म अब ये व्रत नेमा काया वचन मन पति पद प्रेमा पति चरण कमल में सेवा करते बोला सती नारी करते गोड़ हाथ लगड़े करो कहा दादा मन के तो कहाँ पावे आजकल कबे तबो नहीं लगड़े ले यहाँ लगड़ दे तोरे गोड़ पिरात है हमन मारत रहन कमा था माथा पे वो रात भर नहीं लड़ रहा है ले भाई आराम कर के पहली पतिल भोजन दो तेकर बाद तू मला भोजन पाना तो कहाँ पावे पहली तो अपने दमोरदार थे एको कनी देरी हो के खाए पिए एक बेरा तो हम गली में निकल जाते मुड़ाइल गए थे खतरा कमाए हमारे भैया खाज के जुआन घुमात रही गए अब गली में चिल्लावे ते को झनऊ निकल जाते आई कौन लगा था दीदी वही तोर बड़े उसने के बहनी हमरो छुछुआ थी आज के और साखी गवाई हो गए भड़ंग कपाट लदी एक थारी निकालते और दमोर थे खाई खाई संकरी लऊ लगा दी अबे करी बेचारा फिर तो कते जानू तेरे घर पहुंच गए खाई पिए एक बेरा ली जाना अरे हेर ना वो संगा साथी में बैठे लाग थे अब हेरी नहीं तो सूत जाते खाई नहीं दे से कते लइका रोवा थे मी देखा था धरात के लइका रोही जी सूत गए थे बोला खाए चला नहीं देना है कैसे कर पहली पतिल भोजन दो एक दिन देवे तो हम तो जानदार बे का कन खाते कहीं बिहान दिन नगा ता कन दे दे अब ज्यादा देवे तो बचावे करी अब पति जूठा प्रसादी बचा दी कोई महाप्रसाद पति जूठा प्रसादी में हेर और खाओ वो जे पति जूठा प्रसादी पाथे वो सौभाग्यवती नारी पति जूठा प्रसादी में हेर के खाना है वो सौभाग्यवती नारी बने पति के भाई देवता पति तोला देवी समझाते अपन देवता के बरोबर है तेकर जूठा प्रसादी कैसे अब मन में हल्दी के लार माल टपकाए तेला थोड़े खाबे होता जा रहा पति आई कुड़ेरा वाला के ही दई त मंधवा के तोरे के हो बाबा बने पति देवता पति प्रेम से ये बात है दादा अब आज का तो ऐसे समय है काकरो जूठल को नहल खाना चाहिए अते कोरोना मारा था तो वाला थोड़े मार दे वो तो छीना पाप प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ भगवान के चरण कमल में रोज तोएगा रोज जागरण अब अभी वायरल चला थे महू धर दे खांसी हे खा महू करत प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रोज के जगह जगह पानी तक पचो लेकिन कृपा है भगवान के भाई हमन जब तक घूमथान और जहाँ जहाँ पानी पिया था तो शायद घूमत हो उसने दूसरा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। विष्णु जी जे चरण में पहुंचे लगे भागीरथी भगवान के आराधना करत थे श्रीमन नारायण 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 श्रीमन नारायण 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 श्रीमन नारायण नारायण श्रीमन नारायण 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 लक्ष्मी नारायण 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 श्रीमन नारायण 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 श्रीमन नारायण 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 प्रणाम करे लगे भागीरथी प्रणाम प्रभु आओ आओ भागीरथी कैसे आप हो का बताओ महाराज कैसे ऐसे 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 अब ऐसे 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 तान ऐसे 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 गंगा प्रसन्न हो गएगा त लेगनी जाती जहूं कते लेकिन धरती भोंगरा हो जही कते ते रोक देते महाराज ओकर बेगला तब मैं पुरखा तर्पण करते केहे लग के गंगा ला मैं नहीं रोके सका भैया मुझे ना बरोबर तो क्षीर सागर में मैं फुला ये सांप ऊपर प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब मैं गंगा ला कहाँ रोके सकूं तब ब्रह्मा जी करके वहू नहीं सको कते
तोर कर आए तहु निशा को कथा त कौन रोकी एक काम कर वो आंख मुंदा कर जाके प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। शंकर जी कर जा कैलाश अब वो हाव कही दी तो रोक दी अब वो नहीं की ना तो दुनिया में कोई माइक लाल नहीं है रोकैया गंगा जा शंकर जी करा तब वो रोकेगा कहीं के देख बे तब तो भागीरथी कहा करे कैलाश पर्वत पर चले लग गए दादा तब जय कैलाशी भोले बाबा जय कैलाशी भोले बाबा जय कैलाशी भोले बाबा जय कैलाशी भोले बाबा हम है सराना तिहारी हो हम है सराना तिहारी तिहारी हम है सराना तिहारी हम है सराना तिहारी हो हम है सराना तिहारी तिहारी हम है सराना तिहारी जय कैलाशी भोले बाबा जय कैलाशी भोले बाबा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर कैलाश पर्वत चले लगे भोलेनाथ के दरबार में शिव जी आंखी मुंदे माला जाप करत है हाँ भागीरथी ऊंचे पहुंचे लग गए हर हर महादेव शिव जी बैठे हैं भागीरथी सोचे लग गए डायरेक्ट नहीं कहा का बात तू जहां लग गए हो तो नहीं कहे ब्रह्मा जी करके 19 साकों की दी विष्णु जी करके 19 साकों की तब कैसे करा तो त्रिशूल गड़े रहा है ना देकर बड़े जान पत्थरल मढ़ादारी भागीरथी और पत्थरा ऊपर चक के और त्रिशूल में अपन ढेंठुल मढ़ा दी सही से ऐनी ओकर बाद शिव जी जगह था हर हर महादेव की बट आंखें उघार के देखते ते त्रिशूल के ऐनी नोक में अपन ढेठुल मढ़ा है भागीरथी देख के शिव जी कहते भागीरथी कैसे करा था कहते मैं मारू नीचे अब ते हाव का बेत का शंकर जी कहते था कहीं कारण नहीं बतावे हाव कैसे कहूं प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे कोई कारण न बतावे ता हाव कहूं जी नहीं ब्रह्मा कर गए नहीं की विष्णु जी कर गए नहीं की तोला हाव कहे ना पढ़ी प्रभु मोर दुख की निवारण करहूं कई का हाव कबे तो उतर हूं नीचे मर्डर हूं मरहूं तान मर्डर केस में ते फांस गए शिव जी ला ब्लैकमेल कराते हो प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। शंकर जी कहते अरे मरना सब चीज को उपाय नहीं हो जी भागीरथी कैसे ले मैं तो समस्या के निवारण करूं भाई का बात है तेला बता कहते गंगा बेग ला रोक देते महाराज ऐनी 4 पीढ़ी हो गए मन तपस्या करा था प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 4 पीढ़ी हो गए हमन तपस्या करा था कैसे और गंगा प्रसन्न हो गया गिरहू की हित धरती होकर बेग नहीं संभाले सके वह पताल लोग चल दी कथे तो कृपा कर देते प्रभु गंगा बेग ला रोक देते शिव जी का अक्की बार आए थी कहते हाँ ले जा गंगल कही देबे मैं रोकूं होकर बेग ला जा भागीरथी प्रसन्न हो गएगा कैसे अब चले लग गए गंगा मातल कथे दाई चल वो गिर गंगा कथे अक्का जल्दी जल्दी बांधा बना दे रे मोर रोके बाद बांधा नहीं हो वो त कैसे आई नहीं वो रोकैया है ना दे तेरे देवता मन रोकी कही त कौन रोकी ब्रह्मा हैगा हां वो तो निशा की हां तब विष्णु जी है नहीं वहु निशा की त कौन रोकाते वो शंकर जी वो गांजा मांजा पिए रहते भोरा मत रहते कैसे भांग गतुरा गांजा जहर महुरा खवैया हाउ कही दी अब आंखें में उनके बैठ गया मैं गिर हूं अब तो पताल लोग चल दूं तो मार जाबे अक्का साल तपस्या करे जर्जर पीढ़ी आईनी तपस्या करके मार गई अब तो पुरखा माला पितरी तर्पण नहीं मिली का मतलब है भोरा मात्रा बे वो गांजा है गांजा मान जल्दी चुप मिटा दी वाह किरित तेलत में नहीं देखे आ कही दी काय कर ले बेटे तब बने पूछ ले तब गिरहू की इसका भागीरथी कथे सही कथा दई दई नहीं ये गांजा मान जब पिया हाउ कही दी ते कही दी अब वहू में जबरदस्ती हाउ का वहां होला काबर त्रिशूल में टिकाए रे और का जो कल्लाल काटे पर हाउ कही दी सोईता फिर भागीरथी आगे का कैलाश प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। शिव जी कथे हाँ भोलेनाथ सही में रोक बेगा अरे त लबरा समझे सरे मैं हाउ के हूं तो कैसे गलत समझता थे नहीं वो गंगा माता कहा कैसे वो गांजा मांजा पिया
आंखी कान मुंह के बैठ जही अब मैं गिरूं पताल लोग चल दूं तो पितरी तर्पण नहीं होई कहीं किस महाराज शिव जी कथे वो गंगा अपन देख के बड़ा अहंकार हो गए रे कैसे ले वो जग का ताकत भर गिरी गंगा में रोकूं किसका है नहीं और निकाली चीलम का शिव जी दिमाग गरम हो गए नानमुन चीलम थोड़े चोरिया सन चीलम सरर सरर तीरा थे डीजल मशीन से धो गया फेंका एला भागीरथी देखिस गा एकरे से दिखिस गंगा दैहा ये गांजा पिया जाए कहीं के औ पिया थे अब भगवा जही त काला रोके शिव जी दिमाग गरम हो गए जा वो गंगल कही देबे अपन ताकत भर गिरही हो जत्ता ओकर शक्ति तत्का है नी अब मैं रोकूं किसगा हां भागीरथी चल दिस ले वो गिर अब देखे जही किस चल गिर और रोके रे कहते हां और गांजा मान हो तब यो की से मोर करा किसो शिव जी संदेश देते देखाओ दुनिया में अवगुण है तेल मोला दे दाओ कैसे दुनिया जे नाश करा थे जहार है भांग धतुरा है गांजा माखूर है ये जत्का भी अवगुण है ना तेल मोला सौंप दो और मोर कर सद्गुण ले जाओ तहा मन गलत चीज ले उपयोग करता वाह शिव जी पीछे त नहीं पीबो त शिव जी तो वहां डेमो करान ल पिए चल न तहुल पिया दे भाई वो अजरा मारे कहीं पी दी दुनिया के जत्का संकट है तेलापन ऊपर लेने वाला है वो है नहीं तहा मन गलत चीज ला अनुसरण करा था अच्छा चीज के अनुसरण कराओ और जो भी दुनिया आई नाश करा थे ना बोला शिव जी समर्पण कर दो वही संभालने वाला है दादा और वो कल दूसरा नहीं है संभालने वाला अभी और पी से दही वहा हाँ और चल गिर वो संभाल ही फिर देख भागीरथी मैं गिरा था अगर नहीं संभाले सकी मोर गलती नहीं है गिर ना वो देखे जही की हिस्सा अब गंगा उमें दादा पानी पूरा बाढ़ी और गिरही ऊपर ले ऐसने पोहाथे ते में कतो मर जाथे और ऊपर ले गिरही था नान मुनि का श्वेत गंगा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय चल गिर की सो भागीरथी कैलाश आ गई कैसे शिव जी का ते लेगा रेडी रहो आवा थे कहा था शंकर जी का थे आन तो दे का सर सर तीर जैसे गंगा उमिहा के गिरे लग गए नहीं पातर गरजे लग गए दादा तब सावन आयो रे बरखान आयो रे सावन आयो रे बरखान आयो रे कोई कोई चलाते बुहार सावन आयो रे बरखान आयो रे सावन आयो रे बरखान आयो रे कोई कोई चलाते बुहार गड़ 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 पतरा कर दे चम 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 बिजली हो गड़ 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 पतरा कर दे चम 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 बिजली हो गड़ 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 पतरा कर दे चम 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 बिजली हो गड़ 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 पतरा कर दे चम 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 बिजली हो कोई कोई चलाते बुहार सावन आयो रे बरसात आयो रे सावन आयो रे बरसात आयो कोई कोई चलाते बुहार सावन आयो रे बरसात आयो रे सावन आयो रे बरसात आयो रे कोई कोई चलाते बुहार बादर गरजे लग गए भागीरथी कहते ओ दे आवा थे महाराज शिव जी कहने लगे मोर कर मात्रा कैसे गंगा पुनः पानी है कहीं पर पुरा दी तो फिर जा सही नहीं बादर गिरत थे प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय श्वेत गंगा गिरे लगे ऊपर से शिव जी जटल बगरा दी दादा भागीरथी कांखी कान चौंधी आगे काबर गंगा श्वेत है और एकर जटा काली जटा है दादा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय सामने गंगा आई से चमले बांध दिस को चक दिस शंकर जी बैठ गए भागीरथी आंखें उघार के देखते ते बूंद भर नहीं गिरे पानी तरी भिया नहीं फीजे रहा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय भिया नहीं फीजे है शंकर जी जाके बैठ गए दादा भागीरथी खोजे कैलाश ला एकरे से दिएला कहीं से गांजा मांजा पिए ये कहीं ये देखते कर भोंगरा हो गए वो गंगा पता लोग चलती वो तो बूंद भर नहीं फीजेगा पहले पानी गिरी देखो का नहीं फीजती एक बूंद पानी तरीब नहीं गिरे है अक्का जटिले जटा शंकर जी दादा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय हाँ भागीरथी कैलाश ला खोजे लग गए शिव जी आंखी कान मूंद के बैठ गए दादा गंगा यहाँ घूमा थे जटा में आई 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 कहते तो हर दांव जाई कहीं जटा में भुला के गंगा प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय समय बीते लग गए भागीरथी कथे प्रभु
तोला रोके बार कह रहे हैं गंगा भाई के पता लोग चल दी अब मोर पुरखा कैसे तरही कहे लगे भागीरथी है नी वो पृथ्वी जल छेदा नहीं करे पताल लोग कहाँ जाए तो कहाँ हैगा वो तो एक बूंद पानी नहीं गिरे कते तते तो रोकेल कह रहे काजी जटा में रोक दे भागीरथी जटल देखे भीजे नहीं रहा जटा वो पानी पानी निकालती से नहीं निकले अक्का जटिले शंकर जी जटा आजकल कई जन जटा वाला देख दे हाँ वाह मोर तो शंकर जी निकले जटा एक चल तो एक गिलास पानी रोक के बताते शंकर जी गंगा रोक दी कम से कम तो जटा में शंकर जी के निवास है एक गिलास पानी लत रोक के बता तभी जटा हा वो जूहा वाला जटा है इसे हाँ नी कोरबे गांठ पे तहानो जटा हो जाते ये बात प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय।